हेलो दोस्तों, हम आए हैं इंजन निकालने के लिए। वो इंजन पीछे है, देख लो। वो इंजन निकल रहा है। ये मैं ट्रैक्टर चला रहा हूँ। बहुत ही मेहनत लग रही है भाई। रिस्क बहुत है इसमें। कैसे निकाल रहे हो? ओ भाई, इतने गुस्से में आ रहा है, देख सकते हो आप। निकाल रहे हैं, निकलने वाला है भाई। गणो की गणो। लो, हमने निकाल दिया इंजन। निकल गया है इंजन। और पीछे लेने के लिए बोल रहा है वो। ठीक है भाई। भाई वो इंजन निकालवा मेहनत तो घनी लग गया। देखो, ये इंजन निकाल वाला। ये सब भाई है अपना। ये ट्रैक्टर है। इंजन निकल चुका है फाइनली। अब इसको, इस इंजन को इसमें रखेंगे। ये भी ऊपर है, इसको नीचे करके इसमें रखेंगे। हम चारों आदमी उठा के रखेंगे इसको। ये थोड़ा भाई बलशाली ज़्यादा है, इसलिए हंस रहा है ये। इसका क्या, खून गर्म जल्दी होता है। इंजन को रखने से पहले इसमें कुछ जो पाइप वगैरह होते हैं उसको खोलना पड़ता है। वो देखिए आप, ये भाई ये यहाँ से जॉइंट है, यहाँ से खोल रहा है। हाँ, ये दो पाइप खुलेंगे। भाई को बेशक हंसी आ रही हो, लेकिन उसके साथ में एंजॉय भी कर रहा है ये। बहुत मेहनत है। ये नट बहुत टाइट होंगी भाई, है ना? हाँ, ज़्यादा टाइट है ना। पानी में रह रह के खनाट खा गए, जंग खा गए। हमारी हिंदी थोड़ी वीक है, इसलिए थोड़ी मारवाड़ी भी चलेगी बीच बीच में। ये इंजन है। ये दोनों पाइप खुलेंगे, फिर इसको इसमें रखेंगे। ठीक है, तो बने रहे व्लॉग में। आगे आगे देखिए क्या होता है। तो गाइस, दोनों पाइप खोल चुके हैं। खोल चुके हैं मतलब खुल चुके हैं। दोनों पाइप खोल लिए हैं। ये देखिए, ये पाइप है जिससे पानी आता है इंजन में। इस इस पाइप से खेत में पानी जाता है। पुराना टाइप का इंजन है ये। घंटे का 3 लीटर खाता है। तो अब इस पाइप को हम रस्सी से बांध दिए हैं। फिर इसको ट्रैक्टर से खींचेंगे। तो गाइस, अब इंजन को इनसे हैंडल नहीं हो रहा, अब मेरे को करना पड़ेगा। यहाँ से एक नट खोलना है। फोन आ रही है इधर। बंद कर दे भाई। आज रहे नहीं निकी मतलब थोड़ा दो जना और जूतो रही के खुल गयो तो मैंने बेड़ी नट बार। देखो, ये पाइप ऐसे निकलता है। बहुत भारी है क्योंकि इसमें पानी भरा हुआ है। देखिए, ऐसे निकालती है। अरे घाइस के बहुत इसे लंबा है तो। घाइस ही गड़े गाड़ी बात है ये। आडो फोन ना आडो कर बना। अरे सकले गाइस, इसको पकड़ के ले जाना पड़ेगा। बहुत जोर है इसे। आने दे। देखिए गाइस, सांप जितना लंबा है, सांप भी इतना लंबा नहीं। गाइस, पानी निकल गया। नहीं, ऊंचू कर, खाली करे शंकर, वो ऊंचू कर। देखिए, इसको बोलते हैं होंडा। हांडा।
मुंडा मुंडा कीजिए। देखिए गाइस इसमें पानी ऐसे निकलता है। गाइस अब हाथ धोएंगे हम बिना इंजन चलाए। पास में आइए कैमरा में। मैंने बन जाए कैमरा मैन में। देखिए गाइस बिना इंजन चलाए हाथ धो रहे हैं। धो लिया हाथ। देखिए गाइस धो लिया। देखिए देसी अंदाज में निकालेंगे आप। भाई थोड़ा मजबूत ज्यादा है इसलिए। भाई मजबूत है थोड़ा क्यों? हम मारवाड़ी में लोग मुझे यार मनाने पेड़ था मुझे। 4 बजे रख दिया मैंने। करा ना रे यार अकेले ही रख इंजन 9 जाई पूछा अब रात नीचे भी अरे इंद्र दिन लो रे बच्चे यार। आला आ बजा क्या बात हो अरे यार तेरे डोडे ले गए यार। अब ले ओए कितने नहीं ना जब ऑयल की दे कुछ आ जा भाई तो फाइनली गाइस इंजन ना रख दियो और देखो ट्रैक्टर का अंदर नंबर दिया। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। देखियो इंजन आवाज़ रख दी इंजन है। हो गया मैं ट्रैक्टर लेके अब घर जा रहा हूँ। देखिए इसके इंजन के दोनों पाइप है जिसको बांध के अब इसमें पीछे रखेंगे। पीछे निकलने के बाद हम निकलेंगे घर के लिए। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट ब्लॉग में। आपको हम दिखाएंगे गांव की वो वाइब दिलाएंगे जो मतलब गांव में क्या कैसे क्या खेती होती है, कैसे इंजन से खेतों में पानी जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए राम राम।